ये गेम अंबानी साहब गांव-गांव जाकर क्यों खिला रहे हैं। इस गेम में एक फुटबॉल होता है जिसे इस टंकी तक पहुंचाना होता है। जो भी इस फुटबॉल को इस टंकी में गिरा देगा उसे खुद अंबानी जी सुपर रेसिंग बाइक गिफ्ट में देंगे। फिर क्या था, सुपर बाइक के लालच में ये ताऊ गेम खेलने आते हैं, लेकिन इनकी फुटबॉल तो टंकी के आसपास तक भी नहीं पहुंच पाती और इन्हें एक चॉकलेट देकर गेम से बाहर कर दिया जाता है। अब बारी है ये दादाजी की, लेकिन नहीं, ये क्या, फुटबॉल तो जाते जाते रह गई, पर कोई बात नहीं, इन्हें भी चॉकलेट देकर खुश कर दिया जाता है। अब बारी है भाई साहब की, क्या ये गेम जीत पाएंगे? उसे देखने से दुनिया में एक माँ थी जो खुद भूखी रहकर अपने बच्चों को खाना खिलाती है। उस माँ के लिए एक लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। ये आपके लिए तो बिल्कुल फ्री है, पर इससे हमारी बहुत मदद होती है। कमेंट में ये वाला इमोजी जरूर टाइप करना। पहले ये भाई साहब तो गेम को जीत जाते हैं,